केरल राज्य का क्षेत्रफल वैसे तो कई राज्यों से कम है, मगर कई मामलों में आज केरल अव्वल नंबर पर है। 140 सीट वाले इस राज्य को भारतीय राजनीति की प्रयोगशाला भी कहा जाता है। दुनिया में पहली कम्युनिस्ट सरकार केरल में ही चुनी गई। गठबंधन की राजनीति का दौर भी यहीं से चला और देश में ईवीएम का पहला प्रयोग भी यहीं हुआ। लेकिन केरल के इतिहास में 15 अगस्त 1888 की तारीख बेहद खास है। तिरुवितांकूर में त्रावणकोर के महाराजा ने इसी दिन यहाँ विधान परिषद का गठन कराया। किसी भारतीय रियासत की ये पहली विधान परिषद थी। आज केरल विधानसभा में उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने भी इसे परंपरा का प्रतीक बताया। The occasion and the preceding 12 months marked the 125th anniversary of the legislative tradition initiated in the year 1888 by the then Travancore state. It was continued when Travancore and Cochin were merged and was put on a qualitatively different footing when elections to the state assembly were held in December 1951 under the Constitution of India, and further strengthened when the Malabar region was added to Kerala pursuant to the States Reorganization Act of 1956. केरल की इस पहली विधान परिषद की अध्यक्षता त्रावणकोर के दीवान के हाथ में थी। इसके 6 सरकारी और 2 गैर सरकारी सदस्य थे। इसकी पहली बैठक 23 अगस्त 1888 को हुई। 1898 में परिषद की सदस्य संख्या बढ़ाकर 15 कर दी गई। 12 जनवरी 1930 को परिषद को वोट देने का अधिकार भी मिला, लेकिन इसका इस्तेमाल वही सदस्य कर सकते थे जो 5 रुपए से अधिक कर देते थे या ग्रेजुएट थे। सितंबर 1947 तक यही व्यवस्था चली। वहीं कोच्चि में भी 1923 में विधान परिषद गठित हुई, जिसके बहुमत से चुने गए प्रतिनिधि सदस्य को कृषि, सहकारिता, लोक स्वास्थ्य, पंचायत, उद्योग आदि विभागों का मंत्री बनाया जाता था। आजादी के बाद 1 जुलाई 1949 को त्रावणकोर और कोचीन को मिलाकर त्रावणकोर कोचीन राज्य बनाया गया, लेकिन मालाबार का इलाका मद्रास प्रांत के अधीन रहा। फिर 1 नवंबर 1956 को इसे शामिल कर आज का केरल राज्य बनाया गया। दिलचस्प बात यह है कि केरल राज्य के गठन के समय यहाँ राष्ट्रपति शासन था। विधानसभा का पहला चुनाव 1957 में हुआ, जिसमें कम्युनिस्ट पार्टी को बहुमत मिला। इसके बाद गठबंधन का दौर आया और 2 प्रमुख राजनीतिक ताकतें यहाँ की सत्ता बारी बारी से संभालती रहीं। अरविंद कुमार सिंह, राज्यसभा टीवी।